इसको बंद करके रख देते हैं भाई। ये देखो कितनी अच्छी लग रही है। वाह बच्चों, चालू करो इसको। चलो इसको भी रख देते हैं। अब आया ऑटो वाला रिक्शा। रिक्शा ले लो, रिक्शा ले लो, रिक्शा बच्चों लोगों, रिक्शा ले लो, रिक्शा। रिक्शा ले लो, रिक्शा। ओ ये देखो, ये क्या है, ये क्या है, वाओ ये क्या है, ये है बटरफ्लाई। बटरफ्लाई, इसको अभी चालू करते हैं। कहाँ है चालू वाला, ये रहा, ये देखो बटरफ्लाई। बटरफ्लाई, वाह बच्चों, सारे बच्चे क्लैप कर दो, हम आपके लिए बटरफ्लाई ले आए। ये देखो। सारे बच्चे क्लैप कर दो। ये देखो कितनी अच्छी लग रही है बटरफ्लाई।